XC40 रिचार्ज चला रहे हैं वॉल्वो की और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये स्टार्ट कैसे होती है। सबसे पहले तो अंदर बैठ के बेल्ट लगा लेते हैं भाई, बेल्ट बहुत जरूरी है, सेफ्टी। सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। बटन अगर मैं ढूंढूं तो यहाँ स्टार्ट स्टॉप बटन आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, जगह है लेकिन वो XC40 जो पेट्रोल वेरिएंट आता था उसके लिए स्पेस था। अभी XC40 रिचार्ज में कोई बटन नहीं है, लेफ्ट राइट कहीं कोई बटन नहीं है। आपको ब्रेक पेडल पे प्रेस करना है और इसको करना है डी मोड पे। जैसे ही आपने डी मोड पे डाला, एक्सीलेटर दिया और ये गाड़ी जो है वो चलने के लिए तैयार है। और स्टॉप करना है तो कुछ नहीं, आपको जैसे न्यूट्रल में डालना है, पी मोड डालना है, पार्किंग पे लगा के सिर्फ बाहर निकल जाना है और ये गाड़ी जो है वो ऑफ हो जाएगी।